अच्छा एक ये सवाल मुझे मौसू हुआ है कहते हैं कि क़्यामत की निशानियां बयान की जाती हैं उनमें एक ये निशानी बताई जाती है कि सूरज का तलु होना ये मगरब से होगा तो इस बारे में रहनुमाई कर दीजिए कि ये कुरान में है या नहीं इसकी क्या हकीकत है तो भाई इसकी कोई हकीकत नहीं इसकी कोई हकीकत कुरान ने बयान नहीं की है ना ही कुरान ने किसी भी किस्म की कोई निशानी बयान की है कि कयामत के निशानियाँ ये ये निशानियाँ होंगी छोटी निशानियाँ ये होंगी बड़ी निशानियाँ जो होंगी वो ये होंगी ऐसी कोई निशानी कुरान ने बयान नहीं की है कुरान ने तो एक वाज पैगाम दिया है लतीकन आप तर्जुमा उठाकर देख लीजिए कि तुम्हारे ऊपर अचानक यकदम से आ जाएगी आज आप देखिए उन लोगों के दरमियान जो लोग क़यामत की निशानियाँ बयान कर रहे होते हैं आप उनसे ये बात पूछ लीजिए कि क़यामत कब आएगी आप उनका जायज़ा ले लीजिए अपने दिलों का जायज़ा ले लीजिए आपको ये बात तो हतमी तौर पर मालूम है कि मेरे सामने क़यामत नहीं आनी है आपको ये बात अच्छी तरह मालूम है आप अभी जाके किसी से मालूम करेंगे कि क़यामत कब आएगी क़यामत का नजूल अचानक हो जाएगा या मेरी ज़िंदगी में क़यामत आ जाएगी वो आपको इतना इतमान दिला देगा क़यामत अभी तो नहीं आनी है, है क्या अभी याजूज माजूज आ गए हैं क्या ईसा का रसुल्ला का नज़ूल हो चुका है फिर वो आपको बताएंगे ईसा के नज़ूल के बाद भी चालीस साल वो ज़िंदा रहेंगे उसके बाद कहीं जाके क़यामत आएगी तो हम अपने दिलों का जायज़ा ले लें हमें ये बात तो हतमी तौर पर हमने अपने दिलों में बिठा रहा है कि क़यामत मेरी ज़िंदगी में तो नहीं आनी है हमेशा हमने ये सोचा हुआ है क्योंकि हमें क़यामत की निशानियाँ बता दी गई हैं कुरान ने एक मक़ाम पे ये कहा है यस अलू न वो आपसे सवाल करते हैं ये सवाल की नोयत क्या थी कुरान ने पहले इस आए से कबल क़यामत के बारे में ज़िक्र किया उसके फ़ौर बाद बयान किया यस अलू न वो आपसे सवाल करते हैं का अन का हफ़ी वो आपसे सवाल करते हैं गोया कि आपको उसके बारे में पूरी मालूम मौजूद है आप उसका पूरा इलम रखते हैं क़ुरान ने जगह जगह इस बारे में वजाहत कर दी है कि ये जो क़्यामत का मामला है ये अचानक और यकदम है मैं भी उस बहस में नहीं जा रहा कि क़्यामत का लफ्ज़ जो आया है वो किस माना में आया है क़्यामत कैसी होगी कैसी नहीं होगी वह हम दर से कुरान के अंदर समझ लेंगे मैं अभी सिर्फ मसले के बारे में वजाहत कर रहा हूँ जो हमारे जहनों में राइज है जो हमारे तर्जुमों के अंदर मिलता है वो यही है कि क़यामत वो दिन होगा जिसमें सब लोग ख़त्म हो जाएंगे ये हो जाएगा फुला बातें हो जाएंगी बात यह है कि जो निशानियाँ बताई जाती हैं उनमें एक निशान की सूरज का तलु होना ये मशरक़ के बजाय मगरब से होगा कुरान एक मकाम पे सूरज और चाँद का जिक्र करके कहा ज़ालिका तकदीर आजीज़ लिम ये अल्लाह का वो पैमाना है वो अज़ीज़ भी है हैलीम भी है वो इम वाला भी है और गलिब भी है ये पैमाना उसका मुकरर करदा है चाँद का कहाँ से तलु होना और किस वक़्त पे किस जगह पे गुरूब होना ये अल्लाह का तय करदा है और ये अल्लाह की सुन्नत है अल्लाह फरमाता है फ़लन तर्जी सुन्नत तब्दीला जिस सुन्नत को अल्लाह की सुन्नत को तुम कभी भी तब्दील या तहवील होता हरगिज़ नहीं पाओगे अल्लाह की सुन्नत मतलब अल्लाह का क़ानून जिस पर अल्लाह ने इस कायनात को चलाया हुआ है ये कभी तब्दील होता हुआ नहीं पाओगे तो कुरान के अंदर कहीं भी किसी निशाने का जिक्र नहीं जितनी निशानी आपको बताई जाती हैं वो सारी रिवायात की रोशनी में बताई जाती हैं जिनकी अपनी हैसियत मशकूक है उसके बुनियाद पर कैसे आप ये समझ सकते हैं कि हाँ ये बात हंड्रेड परसेंट ऐसे ही होगी जैसी बताई जा रही है तो मशिक से मगरिब से निकलने वाला जो मामला सूरज का बताया जाता है ये कुरान के अंदर मौजूद नहीं है कुरान की आयत के बर ख़िलाफ़ इसको फैलाया जा रहा है और ये मुमकिन भी नहीं है अगर आप कुरान का जायज़ा लीजिए सुन्नत अल्लाह की सुन्नत का जायज़ा लीजिए उससे मालूम हो जाएगा कि ये बिल्कुल ग़लत नज़रिया है और कुरान के अंदर इसकी तर्दीद मौजूद है आप बस इतना याद रखिए कि बखता के आए हैं कि क़यामत अचानक वाक़ होगी और हादसा जो वाकई होता है उसके बारे में पहले मालूम नहीं होता हादसा क्या होने वाला है वो यकदम एकदम आपके सामने नमूदार हो जाता है साइंटिफिकली तो मुमकिन ही नहीं है मैंने एक दफ़ा जिक्र किया था ना कि साइंस की जो बुनियाद है वो किस पर कायम है लॉ ऑफ यूनिफॉर्मिटी एक ही कानून है जो कायनात के अंदर चला आ रहा है उसी बुनियाद पर जितने भी एक्सपेरिमेंट किए जाते हैं जितनी भी चीज़ें बाहर भेजने की कोशिश की जाती हैं इस दुनिया के अंदर भी जिस तरह फ्रीकुनसी कायम रखने की कोशिश की जाती है वो एक ही चीज़ के ऊपर है कि कानून तब्दील नहीं होता ये तो पूरा का पूरा कानून तब्दील होने की बात हो रही है कि ये सूरज आपका मगरब से निकल जाएगा तोबा का दरवाज़ा बंद हो जाएगा और फिर दूसरी जो मुख्तलि बातें बयान की जाती हैं वो अलग ही है उसको हम बाद में डिस्कस करेंगे तो साइंस के मुताबिक भी ये मुमकिन ही नहीं है कि वो चीज़ सूरज जो है वो मगरब से निकलना शुरू हो जाए ये तो लॉ ऑफ यूनिफॉर्मिटी के भी ख़िलाफ़ है